घर में लगाएं गुड़हल का पौधा, नौकरी और बिजनेस की समस्याएं होंगी दूर। 5 बातों का रखें ख्याल। कुंडली में सूर्य कमजोर हो तो घर की पूर्व दिशा में गुड़हल का पेड़ लगाएं। सूर्य की स्थिति मजबूत होगी और आर्थिक समस्याएं नहीं आएंगी। घर में पिता से भी रिश्ते अच्छे बने रहेंगे। कुंडली में मंगल दोष हो तो घर में गुड़हल का पौधा जरूर लगाएं। मंगल ग्रह मजबूत होगा और विवाह में आ रही अड़चनें दूर होंगी। माता लक्ष्मी पर गुड़हल के फूल अर्पित करने से घर के सदस्यों को आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता और घर में धन धान्य बना रहता है। गुड़हल का पौधा घर में सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाता है। आंगन में गुड़हल का पौधा लगाना